क्या आप ओम के बारे में जानते हैं? प्राचीन भारतीय ग्रंथों में ओम को मूल ध्वनि माना गया है, वह कंपन जिससे पूरा ब्रह्मांड उत्पन्न हुआ। आधुनिक विज्ञान भी कहता है कि ब्रह्मांड की हर चीज कंपन और तरंगों से बनी है। नासा द्वारा विशेष उपकरणों से सूरज की आवाज रिकॉर्ड की गई, जो एक गूंजती हुई ध्वनि जैसी है, बिल्कुल ओम के उच्चारण की तरह। हिंदू धर्म और कई आध्यात्मिक परंपराओं में ओम सिर्फ एक शब्द नहीं, बल्कि एक ऐसी तरंग है जो हमें ब्रह्मांड से जोड़ती है। जब इसका जप किया जाता है तो ये शरीर, मन और आत्मा को संतुलित करता है। कुछ वैज्ञानिकों का मानना है कि यह लगभग 432 हर्ट्ज की आवृत्ति पर कंपन करता है, जो ब्रह्मांडीय तालमेल से जुड़ी मानी जाती है। क्या हमारे पूर्वजों ने यह रहस्य पहले ही जान लिया था? क्या ओम सच में ब्रह्मांड की मूल ध्वनि है? अगर हाँ, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी दबाना न भूलें।